आने दो बेटी, ये लड़का माल सामने बन रहा क्रेजी में बस्ती का लोग मेरे डेंजर बनते घर वाले कोई शोर लगे चुमाओ के मुझे बोले को मैं पाई करूँ फिर को मांगते मजे मैंने और रबर बोले ये घर पे नहीं खाने और रबर बोले मैं शेयर एक्सपीरियंस हो गए सुने प्यार में चलेगा कभी कर लो मैंने मामले में बचाई बच्ची को इधर फायर हो गई गोल्डी ब्रो मैं वस्ती का ब्रो का अमीर में हो गई लगनी में किसी से करता है वस्ती को बड़े वे कर रहना ट्रेंड बना यहाँ पे एमसी सन को हिट करते पब्लिक ने झाड़ा में कोई लड़की को ट्वीट करते वो लड़की पूछी मेरे को कैसे तुम सब फेस करते मैं बोला मेरे पीछे एक टाइम जरा घर पे नहीं खाने और रबर वाली है घर पे नहीं खाने और रबर वाले में शेयर करा एक्सपीरियंस जो भी सुने घर में से निकालू